अल्ट्रासाउंड नहीं करवाई हैं? एक करवाए हैं। एक ठो करवाई हैं। किस महीने में करवाई थी? चौथा महीना में। चौथे महीने में। बच्चा तो खुदा कराया आप? 7वां महीना में करवाने के लिए बोले थे। पीरियड कब आया था लास्ट टाइम आपका? आया था जब सरस्वती पूजा बजता है तब आया। दिक्कत क्या होती है आपको? बस कर जाइए में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है। ब्लड टेस्ट करवाएंगे आप? घबराहट भी होती है आपको? अपना ब्लड जांच कराइए, ब्लड कम लग रहा है शरीर में, समझ गई हैं? अभी बच्चे को लेकर देख रहे हैं आपका मशीन से, ठीक है? फिर डॉक्टर से देख रहे हैं आपका कितना दर्द बच्चे को चल रहा है। बच्चा वैसे ठीक है आपका। 7 महीने के हिसाब से कम लग रहा है। खांसी 2-3 दिन से आ रही है आपको? खांसी की दवा अभी तक ली नहीं है? इसके पहले क्या बच्चे हैं आपको? 3। बच्चे की धड़कन है आपका अच्छे से, बच्चा ठीक है। कभी कभी घबराहट होने लगता है। खांसी नहीं आ रहा है तभी घबराहट होने लग रहा था पहले भी। हाँ, तो आपके शरीर में जो है उनकी कमी लग रही है, समझ गई आप? अभी समय से जांच करवा लीजिए। जब जांच हो जाएगा तो उसके हिसाब से दवा ले लेंगी। खान पान पर ध्यान रखिए, मेंटेन हो जाएगा, समझ गई आप? पेट में तो दर्द होता नहीं है, सही है। कम है शरीर में, उठ जाए ऐसे ऊपर के उठे।